अयाज भाई की बचत हो गई, अयाज भाई के अच्छा भाई आज की तो डेंटिंग कर लो, पेंटिंग कर लो के बाद गाड़ी चला 1 घंटा आराम करेगा। करके आया हुआ तो आजम भाई यार, आजम भाई मैंने गाड़ी वाली बाकी है ना, गाड़ी नजर नहीं आए बट आज होगा सोशल ग्राउंड में मैच होगा ना। मामा कहाँ है? सच्चा यहाँ है। आज से पूरी बड़ी टीम स्टार्ट हो रही है। एक भी दफा नहीं लगा है ना। पैसे नहीं, इससे नहीं मांगा। चलो खैर है, गलती सी बात है। वैसे भी अगर नमाज हो 4:30 हो यानी मरो भी मान्य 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 इसकी ट्रेंडिंग है। मैं इसकी वीडियो बनाई नहीं है इसकी।